मुझे कैंडी चाहिए। ए लड़के रुक जा, वो पहाड़ी दिख रही है क्या? वहाँ से मेरा कैंडी वाला सामान लेकर आ। अरे अभी ला देता हूँ। अरे ये ले कैंडी वाले, तेरा सामान आ गया। अरे दोस्तों, अभी मुझे इस लड़के के लिए एक बढ़िया सा कैंडी बनाना पड़ेगा। दरअसल इस बंदे ने बहुत मेहनत की है, इतनी दूर से मेरे लिए कैंडी वाला सामान लेकर आया है। तो प्लीज इसके लिए एक लाइक, सब्सक्राइब एंड फॉलो कर देना। ए लड़के, मेरा भाई थक गया था इसलिए वो सो गया, उसका कैंडी मुझे दे दे। ये लीजिए आपके भाई का कैंडी। और सुन, तेरी वीडियो को सभी लोग लाइक करेंगे। धन्यवाद भाई।